हाय फ्रेंड ऑल एम्पा चैनल आपन को पुणी एक बार स्वागत। फ्रेंड आपण माने जदि नुआ नुआ भेराइटी रो रिंगटोन आपन को मोबाइल सेट करूतांती बा रखुतांती आपण ताले ए वीडियो टिके निहाती देखंतु, कारण आज आपन को कोनोसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करिया कहिबि नै। आपन को मोबाइल थिबा गूगल क्रोम को आपन यूज करी फ्री रे अनलिमिटेड रिंगटोन एटू पाई परिवे। सेही वेबसाइट रो ना कहबा पूर्वरु फ्रेंड आपण माने जदि मो चैनल ले प्रथम थर पई वीडियो देखुतांती तळे थिबा नालिया सब्सक्राइब बटन को टिपि धळा कर देबे, ता सहित बेल आइकन ऑल सिलेक्ट कर देबे, कारण एई भली नुआ नुआ वीडियो रो नोटिफिकेशन आपण मान को सर्वप्रथमे जाई परिवो। प्रथमे तो आपण को मोबाइल थिबा गूगल क्रोम को आपण ओपन करिवे। गूगल क्रोम को ओपन करी सर्च बार रे लिखि देबे रिंगटोन फ्री डाउनलोड डॉट नेट। रिंगटोन फ्री डाउनलोड डॉट नेट लिखि जेमे आपण सर्च कर देबे, आपण को एई भली गोटे वेबसाइट खोली आसीबो। तापर ये जो बड़ अक्षर लिखाई रिंगटोन फ्री डाउनलोड तार ऊपर आप क्लिक करदे। तार ऊपर क्लिक कला आउ गोटे पेज ये खोली आसीबो। देखि पारथबे फ्रेंड ये मोबाइल मध्ये खोली आसीबो। ए देखि पारथबे ऊपर जो डॉट ऑप्शन देछि तार ऊपर मध्ये क्लिक करके आपण सिलेक्शन करि परिबे। देखि पारथबे एट सब रिंगटोन देछि, हिंदी रिंगटोन, बॉलीवुड रिंगटोन, हिंदी रिंगटोन, पंजाबी रिंगटोन, हिंदी रिंगटोन, तमिल रिंगटोन, हिंदी रिंगटोन आउरी मध्ये तळक मध्ये अछि। व्यू मोर ऊपर क्लिक कले आउरी ऑप्शन ये बहुत खोली आसीबो। आपण जो भलिया रिंगटोन दरकार आपण से भलिया रिंगटोन चॉइस कर देबे। म आपण गोटे रिंगटोन एटी बजेई कि देखाई दउची। देखि पाते ऊपर जो चारटा डॉट रो ऑप्शन देछि तार ऊपर आपण क्लिक कर देबे। एटी देखि पाते ऑल कैटेगरी अछि, बेस्ट रिंगटोन अछि, हिंदी रिंगटोन अछि, आईफोन रिंगटोन अछि, न्यू रिंगटोन अछि। म एटी बेस्ट रिंगटोन ऊपर क्लिक करी कि आपण को देखाई दउची, नले ऑल कैटेगरी रो सिलेक्ट करी आपण को देखाई दउची। गोटे कैटेगरी ऊपर म क्लिक कर दउची। क्लिक कला पर इंस्ट्रूमेंट ऊपर क्लिक कर दउची। तापर एटी गोटे मु रिंगटोन को आपन को बजेई देखाई दउची। एटी सब प्रकार रिंगटोन आसी गला। एटी प्ले रे ऑप्शन देछि तार ऊपर क्लिक कर देबे। तार ऊपर क्लिक कला पर आउरी मध्ये एटी गोटे तळे आसी जिबा आ गोटे प्ले करिया को आरी पर आपन आउ थरे क्लिक कर देबे। अधिका बजाय चाहूनी कारण मोर कॉपीराइट क्लेम बा कॉपीराइट स्ट्राइक मध्ये आसी पारे। मु आउ गोटे रिंगटोन आपन को एटी देखाई दउची। आपन को जो रिंगटोन टी पसंद लागिबो तापर एंती तळ को आपन स्क्रॉल कर देबे। तळ को स्क्रॉल कला पर देखि पारतेबे डाउनलोड ऑप्शन देछि तार ऊपर क्लिक कर देबे। डाउनलोड पर क्लिक कला पर एठी देखि पारतेबे MP3 रे जो देछि एंड्रॉइड तार ऊपर क्लिक कर देला आपन को मोबाइल एटा डाउनलोड हे जिवो। देखि पारतेबे मोर डाउनलोड ऑप्शन आइला। डाउनलोड मध्ये संगे संगे हे गला। देखि पारतेबे मोर डाउनलोड संगे संगे हे गला। आपण मध्य कोनोसी ऐप को डाउनलोड न करी एमिति फ्री रे अनलिमिटेड रिंगटोन रो मजा उठेई पारिबे। फ्रेंड मोर ए छोटिया वीडियो आपण मानकु भलो लागितले गोटिया लाइक से गोटे कमेंट कर देबे। रहूची थैंक यू, नमस्कार।